क्या मिट जाएगा वजूद? क्या नासा से आगे निकल गया डेनमार्क? आइए हम आपको बताते हैं हकीकत। बने रहिए वीडियो के लास्ट तक और हम बताते हैं आपको धरती का असली हाल। तुम सबको बताया गया था पृथ्वी के गर्भ में चुंबकत्व बल है, ये बताया गया था। और पृथ्वी के केंद्र में है वो बल। उस केंद्र में उसी ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण कोई भी वस्तु जमीन पे गिरता है। लेकिन एक जानकारी सामने आ रहा है और डेनमार्क के वैज्ञानिक जो मशीन के जरिए यंत्र के जरिए जो आवाज़ रिकॉर्ड किया उस पृथ्वी के गर्भ के हलचल का, कि कैसा आवाज़ है, इस आवाज़ को हम सुनाते हैं। और इससे पहले नासा के वैज्ञानिक मंगल ग्रह पे कैसा आवाज़ आता है उसके बारे में पता चला था, तो वो रिकॉर्ड भी सुनाएंगे, वो आवाज़ भी सुनाएंगे। लेकिन आज के इस क्लास में जानेंगे हम कि पृथ्वी के गर्भ से कैसा आवाज़ आ रहा है। समझ गए ना? तो हम लोग पढ़ाई तो करते ही हैं, पढ़ाई करते हैं, सब्जेक्ट में जो कुछ भी है सिलेबस में वो तो पढ़ते ही हैं। साथ ही साथ क्या कुछ हो रहा है आज के डेट में क्लाइमेट चेंज की वजह से, इस चीज़ पर भी जानकारी लेते चलेंगे ताकि हमको और ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज हो पाए। समझ गए ना? तो अब हम बात करते हैं इस पृथ्वी के गर्भ से जो आवाज़ निकला है और डेनमार्क के वैज्ञानिक इस चीज़ को सामने लाया है। तो इसमें कितनी सच्चाई है ये तो हालांकि नासा वाले और इसरो वाले और भी बहुत सारी संस्थाएं हैं जो रिसर्च सेंटर में लगे हुए हैं। लोग रिसर्च करते रहते हैं, कहाँ पर क्या हो रहा है, ब्रह्मांड में क्या हो रहा है, पृथ्वी के अंदर क्या हो रहा है, अंतरिक्ष में कहाँ क्या हो रहा है। सैटेलाइट के जरिए भी एक कई जगह से तस्वीरें सामने आते रहता है, कई प्लैनेट की जानकारी जो है साइंटिस्ट को मिलते रहता है। तो इसमें कितनी सच्चाई है ये भी सामने आ जाएगा। तो डेनमार्क के वैज्ञानिक का जो दावा है पृथ्वी के गर्भ का कि ऐसा आवाज है, तो इसमें कितनी सच्चाई है वो हम तुम सबको भी सुनाते हैं। इस चीज को सुनना है गौर से, गौर से इस आवाज को महसूस करना है कि इस पृथ्वी के अंदर कैसा आवाज है।